खाना खा के चल दिए खेत में। खेत पहुँच कर कपास निकालने लगते हैं। निकलते निकलते सबकी थैली भी भर जाती है। रखने आ जाते हैं। मेरी थैली भी खाली कर देता हूँ। खाली कर आने लगते हैं। कुछ देर बाद पहुँच कर खाना करने लगता हूँ। दूसरे दिन भी अपने वही काम पे जाने लगता हूँ। आकर कपास निकालने लगता हूँ। सब लोग निकाले रहे थे। दूसरी थैली भी भरने लगते हैं। थोड़ी देर बाद थोड़ा कपास भी निकाल देते हैं। फिर शाम हो जाती है तो सेठ भी कपास लेने आ चुका था ट्रैक्टर लेके। काफी देर बाद पूरा ट्रैक्टर भी भर देते। हम सब लोग सेठ के घर गाँव में कपास रखने जाने लगते।